एक लायन और एक एलिफेंट बहुत अच्छे दोस्त होते हैं। वो दोनों साथ में पानी पीने के लिए कुएं पर जाते हैं और पानी उछालते उछालते खेलने लगते हैं। फिर दोनों मिलके खेती करने लगते हैं और खेत को जोतने लगते हैं। फिर दोनों मिलके बच्चों के साथ खेलने लगते हैं और खेलते खेलते हाथी और एलिफेंट मेले में जाते हैं और वहाँ पर जाके कैंडी खाते हैं। फिर वो दोनों वहाँ से चले जाते हैं और सनसेट का मज़ा लेने के लिए पहाड़ पर चले जाते हैं।